इस वीडियो में हम Oppo A78 4G के माइक, रेनगर और स्पीकर के मसले का मुकम्मल हल पेश कर रहे हैं। अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही, माइक काम नहीं कर रहा, रेनगर या स्पीकर डेड हैं तो ये स्टेप बाय स्टेप रिपेयर ट्यूटोरियल आपको ऑडियो के मसले को डायग्नोज और हल करने में मदद देगा। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि माइक वेज, रेनगर कनेक्शंस, स्पीकर पॉइंट्स और मुतालिका कंपोनेंट्स को कैसे चेक करें। ये ट्यूटोरियल मोबाइल टेक्नीशियंस और सीखने वालों के लिए बेहतरीन है ताकि आप आसानी से Oppo A78 4G की आवाज़ और माइक रेनगर स्पीकर बहाल कर सकें।